अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर हबीबुल्लाह हेयर। आज हम बात करेंगे बच्चों में नज़ला ज़ुकाम बंद नाक से बचाव की हिफाजती तदाबीर। ज़ुकाम से जल्द जान छुड़ाने के लिए बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाएं और उन्हें गर्म रखें। ज़ुकाम से बचे रहने का एक आसान नुस्खा साबुन लगाकर नीम गर्म पानी से बाकायदगी से हाथ धोना और अपने आँखों को हाथ ना लगाना है। छींक मारते वक्त नाक और मुंह के सामने टिश्यू रखें और पहली फुर्सत में इस टिश्यू को फेंक दें। शुक्रिया।